नमस्कार दोस्तों मैं रवि कुमार ऑल इलेक्ट्रॉनिक रिपेयर चैनल में आप सबको स्वागत करता हूं। दोस्तों आप देख पा रहे होंगे हमारे पास DPA 370 मॉडल का एम्पलीफायर आया है। दोस्तों ये एम्पलीफायर आपको 30 वाट में आता है। और दोस्तों इसमें प्रॉब्लम क्या है कि जब हम साउंड बढ़ाते हैं तो ये आवाज़ इसका फटा आता है। देख पा रहे होंगे दोस्तों, हमने यहाँ पे इसका यूनिट लगाए हैं दोस्तों टेस्टिंग के लिए। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे हम रख दे रहे हैं और आइए इसमें हम पावर देते हैं और देने के बाद हम आपको दिखाते हैं कि इसमें किस प्रकार से साउंड बन रहा है। तो यहाँ पे हमने एक पेन ड्राइव लगा दिए हैं दोस्तों संघ के लिए। अब आइए यहाँ पे हम साउंड बढ़ाते हैं। आप सुन पा रहे होंगे दोस्तों, ये एकदम बिल्कुल फटा साउंड है। अब आइए दोस्तों हम इसको चेक करेंगे कि कहाँ से ये प्रॉब्लम बन रहा है। तो बस इस वीडियो पे बने रहें और मैं आपको चेक कराऊंगा दोस्तों। सबसे पहले यहाँ पे आपको DC 20 पे सेट करना है और उस पे सेट करने के बाद एक को ग्राउंड कर देना है और दूसरे की जो ये मेन ट्रांजिस्टर है दोस्तों, ये साउंड वाला आउटपुट ट्रांजिस्टर है, उस पर आपको चेक करना। अब देख पाएंगे दोस्तों यहाँ पे 9 वोल्ट बन रहा है एक वाले पे, इसके बेस पे 9 वोल्ट बन रहा है दोस्तों। आइए इसको कलेक्टर पर दिखाते हैं, 15 वोल्ट बन रहा है और बेस पे इसका 9 वोल्ट बन रहा है, जो कि बिल्कुल गलत है दोस्तों। अब आइए दूसरों साइड भी हम चेक कर दिखाते हैं। यहाँ पर देख पाएंगे दोस्तों ये 0.57 बन रहा है, यानी कि बिल्कुल ठीक है दोस्तों। इस तरफ में ये प्रॉब्लम दिखा रहा है। अब ये प्रॉब्लम कहाँ से दिखा रहा है आइए हम उसको चेक कर बताएंगे दोस्तों। ये जो यहाँ पे ट्रांजिस्टर लगा हुआ है दोस्तों, ये भी ख़राब होने के कारण से आपका इस प्रकार से प्रॉब्लम बनेगा। और साथ ही साथ यहाँ पे अगर कहीं शॉर्टिंग वोटिंग बन रहा हो जिसके कारण से भी आपको इस प्रकार से बनेगा। तो आइए दोस्तों सबसे पहले हम इस एम्पलीफायर को पावर से रिमूव कर देंगे। रिमूव करने के बाद यहाँ पे ये जो बोर्ड है, ड्राइवर बोर्ड है, उसको हम खोल लेंगे। इसको खोल लेते हैं दोस्तों और खोलकर यहाँ पे जो ये ट्रांजिस्टर लगा हुआ है दोस्तों, उस ट्रांजिस्टर को रिमूव कर या ड्राई सोल्डर करके इसको सोल्डर का रिमूव कर आप यहाँ पे चेक कर पाएंगे कि क्या ये ख़राब है कि सही है। और सबसे पहले आपको इस वायर को कैसे पकड़े कि ये कहाँ का है किसका है बोलकर, तो ट्रांजिस्टर पे आपको ध्यान देना है। देख पाएंगे दोस्तों यहाँ पे ये वाइट कलर का बेस पे गया हुआ है दोस्तों। ये जो वायर है वाइट कलर का है और ये बेस पे गया है। आइए हम आपको दिखाते हैं। यहाँ पे आप देख पाएंगे दोस्तों, ये जो हो गया इसका बेस पे आया है ये वाइट कलर वाला वायर। और इस वायर को यहाँ पे देख पाएंगे यहाँ पे सोल्डर किया गया है। तो सबसे पहले क्या कर लें, इस सोल्डर को भी इस यहाँ से भी वायर को निकाल कर आप चेक कर पाएंगे कि क्या यहीं से प्रॉब्लम है कि ये ट्रांजिस्टर भी ख़राब होने के कारण से इस प्रकार से बन रहा है। मगर दरअसल प्रॉब्लम जो होता है वो आपका ड्राइवर बोर्ड का ही होता है दोस्तों। इस प्रकार से अगर प्रॉब्लम बन रहा है तो इस प्रकार से अगर प्रॉब्लम बन रहा है तो ड्राइवर बोर्ड का ही होता है। तो आइए हम इसको निकाल लेंगे यहाँ से और निकालने के बाद हम फिर से पावर देकर चेक कर लेंगे कि क्या उस पर अभी भी उतना अगर वोल्ट बन रहा है तो ये ट्रांजिस्टर शॉर्ट हो सकता है दोस्तों। अब देख पाएंगे दोस्तों यहाँ पे 20 पे सेट है। आइए हम इसको चेक कर लेते हैं। अब देख पाएंगे दोस्तों यहाँ पे 16 वोल्ट बन रहा है बेस पर और यहाँ पे चेक करें, यहाँ पे आप देख पाएंगे दोस्तों 0.60 बन रहा है, यानी कि बिल्कुल ठीक है दोस्तों। इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो भी प्रॉब्लम है इस जो मेन ट्रांजिस्टर लगा हुआ है दोस्तों 3055, इसका प्रॉब्लम है। तो आइए सबसे पहले हम उसको खोल लेंगे दोस्तों और खोलकर यहाँ पे हम 3055 लगाएंगे या हमारे पास देखते हैं दोस्तों कौन सा है। 3055 भी हो सकता है और साथ ही साथ 3773 भी हो सकता है दोस्तों। तो बस इस वीडियो पे बने रहें, तब तक हम इसको खोल लेते हैं। देख पा रहे होंगे दोस्तों हमने इसमें से निकाल दी है। ये 3773 नहीं है, 3055 लगा हुआ है सील्ड का। तो बस इस वीडियो पर बने रहें दोस्तों, मैं आपको दूसरा भी लगा कर दिखा रहा हूँ और चेक करेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम और कहाँ से है। जो प्रॉब्लम है सॉल्व होता है कि नहीं होता है। सो
अब देख पाएंगे दोस्तों अपने पास ये 3773 ही है, तो हम यहाँ पे यही लगाएंगे, कर देंगे बेस का बेस से, कलेक्टर का कलेक्टर से और इमीटर का इमीटर से भी सोल्डरिंग कर देंगे। और सोल्डरिंग करने के बाद हम आपको चेक कर कर दिखाएंगे कि क्या ये जो प्रॉब्लम है प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं होता है। सो बिल्डिंग हो छै ना, पावर में लगाएंगे दोस्तों, और लगाने के बाद यहाँ पे पावर शो करने लगा है। और यहाँ पे ये जो बेस का छोटा हुआ है दोस्तों, उसको हम लगा देते हैं। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें। इस काम को सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले दोस्तों। और ये वीडियो देखने के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो दोस्तों।